देखिए पेंटो उठ रहा है और ये स्विच को हमने घुमाया था ZPT को, तब ये पेंटो उठा और अभी ये ऊपर टच हो गया है कॉपर वायर। देखिए किस तरह से, और ये कॉपर वायर थोड़ा सा दाएं बाएं चलता है, इसी को स्टेगर कहते हैं। यदि मिड पॉइंट से कुछ इसका डेविएशन होता है डेट इज कॉल्ड स्टेगर। स्टेगर क्या होता है पर्ची में? देखिए इस मास्ट लोकेशन पे कितना स्टेगर मेजर करते हैं।